तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इंटेक्स का एक CPU लिया है, जो कि एक नॉर्मल CPU जो कि आप लोग के पास होता है। तो आज इस CPU में मैं यही बताऊंगा कि इसमें मदरबोर्ड को कैसे फिट किया जाता है। अगर आपको नहीं आता फिट करने कि कहाँ पे कौन सा वायर लगता है, तो आज इस वीडियो को अगर आप देखिएगा तो पूरा आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत से जाकर चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, ये बिल्कुल फ्री में है। और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो ऐसे ही वीडियो में और डालते रहूँगा और आपको नोटिफिकेशन आते रहेगा अगर आप आई बटन को क्लिक करिएगा। देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले ये देखिए SMPS पावर सप्लाई, जिसमें बहुत सारा वायर निकला हुआ, यही वायर पूरे कंप्यूटर को सप्लाई करता है। और यहाँ CD ड्राइव है, आप यहाँ पे CD लगा सकते हैं, जैसे कि मैं अभी आपको दिखाता हूँ इधर साइड से। ये देखिए यहाँ पे ये बटन भी दिया हुआ है, यहाँ पे आप CD DVD लगा सकते हैं। CD DVD राइटर है, कोई PC में ये नहीं भी होता, आप लगा भी सकते नहीं भी। यहाँ पे ये पावर बटन है, आप जानते ही होंगे। तो चलिए अब देखते हैं कि कौन सा वायर कहाँ से आया हुआ है। तो ये देखिए यहाँ पे ये कुछ वायर लगा हुआ है इधर साइड का। तो पहले मैं सब वायर SMPS के एक साइड को दिखाता हूँ करके। ये देखिए यहाँ पे ये अलग है, आप ये रेड वाला वायर देख रहे होंगे, ये वाला वायर डायरेक्ट यहाँ से कनेक्ट है। आपको लग रहा होगा कि ये SMPS का, लेकिन SMPS का नहीं, ये यहाँ पे CD DVD राइटर का यहाँ लगा हुआ है। और साथ ही साथ एक उसके नीचे भी लगा हुआ है, वो भी आपको मैं बताता हूँ वीडियो के बीच में कि वो कौन सा वायर लगा हुआ है। और ये वाला लग गया आपका मदरबोर्ड में, वो वाला लगा हुआ है पावर सप्लाई के लिए। तो यहाँ पे चलिए मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ कि फ्रंट पैनल में क्या क्या है। फ्रंट पैनल में यहाँ पे देख सकते हैं ये पावर बटन है, जो पीछे साइड में आपने देखा ही होगा। इसका भी कुछ कुछ होता है, जैसे कि लाइट का होता है केबल, और एक वो स्टार्ट करने का होता है, और बहुत कुछ का यहाँ पे होता है। और यहाँ ऊपर साइड में यहाँ पे ये जो ब्लू रंग का आप देख रहे हैं, जिसको मैंने अभी हाथ में पकड़ा हुआ, ये वायर आगे का जो एक रीसेट बटन होता है, यानी रीस्टार्ट बटन, उसका चीज़ है। और ये जो बड़ा सा वायर आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे USB का आगे का जो पिन होता है वहाँ का ये लगा हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे USB भी लिखा हुआ है। और साथ ही साथ एक और पिन होता है जिसमें आपका ऑडियो होता है कनेक्ट, जैसे कि आप जानते ही हो कि आगे एक माइक्रोफोन का भी रहता है लगा हुआ, और एक साथ ही साथ स्पीकर का। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे ऑडियो भी लिखा हुआ है, आपको दिखा ही होगा। तो ये ऑडियो USB ये सब भी साथ ही में रहता है, इसको आपको मदरबोर्ड में फिट करना है। तो चलिए अब मैं अपना कंपोनेंट्स दिखा देता हूँ कि मेरे पास क्या क्या चीज़ है। तो ये देखिए यहाँ पे ये CPU फ़ैन है इंटेल की तरफ से आने वाला, जिसको आप आराम से खरीद सकते हैं। और ये हार्ड डिस्क सीगेट के तरफ का, ये 160 GB का है। और आपको कोई प्रोडक्ट लेना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। ये देखिए ये IDE इसको बोला जाता है, IDE उस टाइप का ये होता है, इसमें ऐसा पिन्स होता है। और SATA वाला में वैसा पिन होता है जो कि आप देख रहे होंगे उस वाले में, जो कि आपका CD DVD राइटर था। ये है प्रोसेसर को आप देख सकते हैं, ये कुछ इस प्रकार का होता है। इसके पीछे साइड पिन नहीं होता है। AMD वाले प्रोसेसर में पिन्स होते हैं डायरेक्ट प्रोसेसर में, और इंटेल वाले में पिन्स जो होते हैं वो डायरेक्ट मदरबोर्ड ही में होते हैं। यहाँ पे पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे इंटेल पेंटियम ड्यूल कोर जो 2.77 गीगाहर्ट्ज़। और ये रैम है जो DDR2 है, जो कि मेरे मदरबोर्ड में वही लगता है, इसलिए मैंने DDR2 2 GB रैम यूज़ किया, जो कि इरविन कंपनी का है। और ये देखिए ये है मदरबोर्ड, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है प्रोसेसर का यहाँ पे लगा हुआ है, जिसमें पिन पहले ही से लगा हुआ है, क्योंकि ये इंटेल का है। और अगर AMD का रहता तो वो पिन्स जो है लगा हुआ वो डायरेक्ट प्रोसेसर ही में होता है। इसलिए अगर आप AMD का यूज़ कर रहे हैं तो आपको अच्छा से लगाना पड़ेगा मदरबोर्ड। ये है ID का, आप देखें यहाँ पे SATA का था। और यहाँ पीछे साइड ये सब कुछ दिया हुआ है। और यहाँ पे पावर सप्लाई का है, ये भी पावर सप्लाई का है। और साथ ही साथ ये देख सकते हैं ग्राफिक्स कार्ड का है ब्लू रंग का। और आप यहाँ पे एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि जितना भी यहाँ पे चीज़ होता है सबका नीचे लिखा रहता है कौन क्या है। तो यहाँ पे देख सकते हैं PCLE1 है, यानी स्लॉट का नंबर है। जैसे DDR2 होता है उसी प्रकार ये भी होता है, इसमें भी कुछ ग्राफिक्स कार्ड लग सकता है। और इस पूरे आपको कुछ भी पता करना है कौन सा क्या चीज़ का है, तो सबका यहाँ पे मदरबोर्ड ही में कहीं ना तो कहीं लिखा हुआ होगा, आप अगर अच्छा से देखिएगा तो। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट पैनल का बहुत कहीं कहीं गड़बड़ हो जाता है कि कहाँ पे कौन सा, तो लिए भी यहाँ पे सब चीज़ लिखा हुआ रहता है डायरेक्ट यहाँ पे आपका मदरबोर्ड में। तो चलिए यहाँ पे डायरेक्ट प्रोसेसर लगाने से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं पिन पहले ही से लगा हुआ, क्योंकि ये इंटेल का है, जो कि मैंने बार बार बताया है इस वीडियो में। तो ये देखिए प्रोसेसर लगाने का भी एक ट्रिक होता है, अगर आप उल्टा लगाइए तो ये प्रोसेसर का भी नहीं लगेगा। देखिए मैं लगाता हूँ, पहले एक बार उल्टा करके दिखाता हूँ। ये देखिए इसको मैंने यहाँ पे उल्टा लगाया है, तो ये यहाँ पे फिट नहीं हो रहा है। आपको वीडियो में अच्छा से पता नहीं चल रहा होगा, लेकिन अगर आप रियल में करिएगा तो हो सकता है। इसको संभाल के लगाइएगा, क्योंकि ये टूट भी सकता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 2 छेद था, वो दोनों यहाँ पे गैप जो था वहाँ पे 2 छेद
वो यहाँ पे आप देख सकते हैं फिल करने के लिए लगा हुआ है, ऊंचा निकला हुआ, तो उसके लाइन से आप लगा सकते हैं और इसको ऐसे बंद कर दीजिए। और यहाँ पे थर्मल पेस्ट भी आप लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे नहीं लगा रहा हूँ क्योंकि मैं बता देता हूँ कि ये अभी मैंने इसको फिट नहीं किया, बाद में वापस मैं निकाल के लगा दूँगा। आप थर्मल पेस्ट ख़रीद सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप यहाँ पर लगा सकते हैं और साथ साथ प्रोसेसर में भी। तो चलिए इसको फिट करते हैं डायरेक्ट जल्दी से। अब मैं एक चीज़ बताता हूँ, तो ये फ़ैन फिट करना उतना भी इजी चीज़ नहीं है। यहाँ पे अच्छा से आपको फिट करना पड़ेगा क्योंकि ये लगता नहीं है जल्दी। जैसे कि आप देख सकते हैं, अच्छा से मैं दिखाता हूँ जूम करके। ये देखिए, इसको ऐसे फिट करके इसको प्रेस करके आपको घुमाना भी पड़ेगा। यहाँ पे एक एरो बना हुआ है, उसको एरो के डायरेक्शन में आप घुमाइएगा तो ये हो जाएगा, खुल जाएगा, और बिना एरो के अपोजिट डायरेक्शन में घुमाइएगा तो ये बंद हो जाता है। अब खोलना होगा तो आपको इसको एरो के डायरेक्शन में घुमा के आपको स्ट्रेट खींच देना डायरेक्ट। और ये देखते हैं यहाँ पे ऐसा है, और वहाँ पे CPU फ़ैन का एक लिखा हुआ रहेगा पिन, वो आस कहीं होगा जहाँ पे फ़ैन लगता है, तो वहाँ पे आप फिट कर दीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं रैम का भी होता है कि DDR2 है या DDR3 DDR4, आपको वो पता कर लेना है, वो लिखा हुआ होगा। नहीं तो आप एक वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने बताया कि कैसे चेक किया जाए। वीडियो का लिंक आई बटन में दिया हुआ है। ये देखिए, मैंने उल्टा लगाया तो नहीं लगा। अभी मैं देखिए पिन के साइड यहाँ पे गैप रहता है, जिसके ये देखिए नहीं लग रहा था, इसको मैंने उल्टा साइड से किया तो पिन के साइड में लगा हुआ है, तो अब ये लग जाएगा। और इसको आप दबाइएगा तो ये क्लिक का साउंड एक करेगा, नहीं भी करेगा तो ज़्यादा दबाइएगा नहीं, वरना टूट सकता है ये। अब इसको फिट करने के बाद आगे का सब चीज़ लगाना है। इतना चीज़ आपको पहले ही फिट कर लेना, जिससे बाद में कुछ प्रॉब्लम ना हो। ग्राफिक्स कार्ड अगर आपके पास होगा तो वो भी बाद ही में फिट करिएगा। चलिए अब इसको फिट कर देते हैं अंदर। तो इसके लिए मैंने यह वीडियो थोड़ा फास्ट कर दिया है क्योंकि आप जानते हैं आप भी बोर हो सकते हैं ये देख के। तो मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पे ऐसे ही वीडियोज़ लाते रहता हूँ। तो ये देख सकते, पहले ऐसा वाला एक पिन वाला होगा, उसको आपको यहाँ जस्ट लगाना है। और ये देख सकते हैं यहाँ पे एक निकला हुआ रहेगा, उसको जस्ट इधर साइड से लगाना है। तो इसको ऐसे फिट कर दीजिए। उल्टा लगाया तो ये कभी फिट नहीं होगा, इसलिए आपको पता चल जाता है। ये देख सकते हैं यहाँ पे एक ये है लगा हुआ हुक टाइप का, इसको आपको जस्ट इधर साइड लगाना है। उधर साइड आप देखिएगा तो आपको सब समझ में आ जाएगा। और ये देख सकते हैं ये है HDD का भी एक आता है अगर आपके पास SATA हो तो। और लेकिन ये यहाँ पे वो CD ड्राइव का है। इसको आप ऐसे लगा दीजिए, ज़्यादा ये फोर्स मत करिएगा ना, ये टूट भी सकता है क्योंकि ये उतना अच्छा नहीं रहता उसका अच्छा से लगा हुआ। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट पैनल को थोड़ा अच्छा से आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि ये फ्रंट पैनल में ज़्यादातर लोग का गलती होता है। ये जैसे USB और ये ऑडियो, जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया था वीडियो में, और बहुत सारा होता है। सबसे पहले एक चीज़ बताते हैं कि वहाँ पे एक पिन होगा CMOS बटन के आसपास कहीं, वहाँ पे आपको USB लगाना है। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं, पहले मैंने यहाँ पे ऑडियो का लगा दिया है उस जगह पे, और यहाँ नीचे साइड जो है वहाँ पे आपका कहीं भी हो सकता है। आप वहाँ पे लगा के देखिएगा तो आपको लगेगा तो समझ जाइए USB का, नहीं लगेगा तो ऑडियो का है। ये देखिए, अब आगे का मैं बता देता हूँ। सब आप देख लीजिए यहाँ पे फ्रंट पैनल का, यहाँ से आप देख के लगा सकते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आया तो, नहीं तो आप मैं अच्छा से समझाता। तो ये देखिए यहाँ पे सबसे पहले 2 पिन्स होगा जो कि आपका पावर LED लिखा हुआ होगा प्लस माइनस। इसको आप कैसे भी तरीके से लगा सकते हैं, जो कि मैं दिखा देता हूँ आपको क्या लिखा हुआ है। ये जैसे कि आपने देख ही लिया होगा। ये देखिए यहाँ पे फर्स्ट का पिन का जो स्टार्टिंग का दो होगा, अपर साइड का जो 2 चीज़ है वहाँ पे आप लगा सकते हैं। और उसके बाद पावर SW होगा, इसको जस्ट उसके बगल ही में लगाना है आपको। जस्ट सटा के, गलत मत लगा दीजिएगा वरना आपका ये नहीं जलेगा, वहाँ पे लाइट नहीं आएगा, सपोर्ट नहीं करेगा। HDD LED को भी आपको लगाना है नीचे के रो के आगे के फर्स्ट 2 पिन्स में। और साथ ही साथ रीसेट का भी एक होगा लिखा हुआ, उसको भी आपको यहाँ लगाना ही है। जस्ट उसके HDD LED जो नीचे का 3rd और 4th पिन्स में लगाना है। ये देखिए यहाँ पे अब हार्ड डिस्क से डायरेक्ट, हार्ड डिस्क में मैंने बता दिया कि मेरा ID है। आपका अगर SATA है तो दूसरे टाइप का पिन होगा, मेरे में ऐसा पिन दिया हुआ है, ये ऐसे लगता है। अगर आपके पास भी यही है तो मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे देख सकते हैं गैप है दिया हुआ इस जगह पे, और यहाँ पे एक पिन गायब है, यानी इसका मतलब वो उस जगह पे फिट होगा। इसको ऐसे फिट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे नट लगाने का दिया हुआ है, 1 2 3 तीनों आप लगा सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारा हार्ड डिस्क का देता है, जैसे कि 4 आप लगा सकते हैं, आपको इसी में फिट कर देते हैं। यहाँ पे मैं फिट नहीं आया इसलिए मैंने नीचे वाले में लगा दिया, क्योंकि वहाँ पे कुछ चीज़ में टकरा जा रहा था बार बार। यहाँ पे भी ऐसे ही पिन होगा गायब, उसको भी आप नीचे लगा दीजिएगा।
तो ये देखिए एक ऐसा पावर का एक पिन होता है जो कि HDD को पावर देता है, इस टाइप का होता है। ऐसा ही टाइप का एक और पतला सा पिन होता है जो कि CD DVD राइटर में आपको फिट कर देना, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में उस टाइम दिखाया था जूम करके। चलिए यहाँ पे सब चीज़ लगी। आप CMOS बैटरी आप अगर नहीं खरीदते तो इसको भी आप लगा लीजिए। ये यहाँ पे ये इसका काम यही होता है कि अगर आप कंप्यूटर बंद रखते हैं तो कंप्यूटर आप सोचेंगे डेट टाइम कैसे चेंज होता है, तो यही बैटरी पूरे डेट टाइम को चेंज करता है। और जो आपको अगर ये ख़राब हो जाता तो डेट टाइम गलत हो जाता तो समझ जाइएगा कि आपका बैटरी ख़राब हो गया और उसके जगह नया बैटरी लगा लीजिए। वीडियो एंड हो गया, जल्दी से आके चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए क्योंकि मैं अपने चैनल पर ऐसी वीडियो